गोंदिया जिल्ह्यात आमगाव तालुक्यातील भजियापार डोंगरगाव पंचवटी या गावी पाच जानेवारीपासून बेमुदत आंदोलन सुरू असून सुद्धा कोणतीही कारवाई झाली नाही म्हणून प्रहार संघटनाचे प्रमुख महेंद्र भाऊ भंडारकर यांनी पुढाकार घेत पत्रव्यवहार करून आजपासून जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर बेमुदत आमरण उपोषण सुरू केले आहे प्रमुख मांगिया डांबर प्लाट त्वरित बंद करने अवैध रीतिया ब्लास्टिंग बंद हाँ, बोलेंगे आज के के बारे सर, में सर मैं बोलता हूँ कि आज पूरा देश गणराज्य दिन मना रहे हैं और हम ग्राम वासी भजेपर वाली उपोषण पे बैठे ये शासन और प्रशासन के लिए शोकांक होना चाहिए शोकांक तो इसमें एक से कोई दो मत नहीं और ये जो अयद काम है इनका अनलीगल काम है बिल्कुल शासन प्रशासन ये कहीं ना कहीं लेन देन में वो अपना वो कहीं ना कहीं एडजस्टमेंट कर लेते हैं, अभी जो रोज कुआ को जो रोज पानी पी वाली यहाँ की जनता है इनको आज हर चीज से तकलीफ हो रही है और यहाँ उपोषण पे बैठे है इनने जो मशीन लगा लाए प्लांट बंद होने के आठ दिन बाद मशीन लाए और बंद में हाँ, हाँ, ये बोलना है आपका हाँ तो बंद में इनको क्या मिलेगा कुछ नहीं मिलेगा यानी हाँ। जो मरा आदमी है वो मरा ही रहेगा तो ये सारी चीजें इनकी अनलीगल है और हमारा ऊपर तो रहेगा लड़ाई चालू रहेगी शासन प्रशासन क्या कर रहा है तो अब वो उनका काम है मैं राधेलाल सरपंच ग्राम पंचायत भजिया पार कैसे बस ये यहाँ पे दस साल से क्रेशर चल रही है जी और दो साल से ये डामरी प्लांट चला है और यहाँ जो काम होना है अनधिकृत चल रहा है इलीगल चल रहा है तो ये डामरीकरण से ब्लास्टिंग यहाँ करते हैं गिट्टी का जो क्रेशर का धंधा चलता है तो ब्लास्टिंग शासन के नियम के हिसाब से नहीं चल रही ऐसा लग रहा है क्योंकि जब ब्लास्टिंग होता है तो मकानों में कंपन आता है मकानों को सब दिवाले क्रेक आ गई क्योंकि मकान गिरना चालू है दूसरा डामरीकरण के माध्यम से ये जो प्रदूषण हो रहा है इसके कारण यहाँ दोनों जो बस्ती है ये बस्ती में लोग बीमार हो रहे हैं और इसलिए हम लोग इसका विरोध कर रहे हैं और इसको यहाँ से बंद किया जाए ऐसा पूरे हमारे समाज का कहना है और इसीलिए हम पांच तारीख से पांच जनवरी दो से यहाँ पे धरना आंदोलन बेमुदत्त आंदोलन हमारा चालू है ये जब तक नहीं हटेगा हम इसका विरोध में बैठे रहेंगे नाम देवेंद्र जीवनलाल रामडा ले उप सरपंच ग्राम पंचायत भजिया पार आपण पाच तारीख ना पाच पासून इथं उपोषणाला बसलेलो आहोत इथं आता दोन दोन कसे कार्यक्रम झाले मागे बावीस तारीखचा बी कार्यक्रम आपण इथंच केलेलो के आहोत आणि आज गणतंत्र दिवस पण इथंच आपण उपसरपंच असून सारी मी ग्रामपंचायतला आणि शाळेत उपस्थिती दर्शवली नाही पण मी उपोषणाला यासाठी नाही सोडत की आपण जोपर्यंत शासनाकडून सर्व सर्वश्री न्याय भेटत नाही तोपर्यंत आम्ही हा उपोषण मागे घेणार नाही आणि आता हे तयारी आम आहे आम, आम आम की आमची आमरसण आणि उपोषण आणि कलेक्टर ऑफिसला आम्ही तात्काळ तीव्र आंदोलन करण्याची आता ध्यास निर्माण केलेली आहे आम्ही पंचवीस वर्षाच्या राजकारणामध्ये जवळून बघितलेलं आहे की सामान्य माणूस किती त्रास भोगतो परंतु एसीच्या खोलीमध्ये तुम्ही त्यांना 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 वोट देता ते लोक तुमच्याकडे डुंकून आज तुम्ही प्राण करा की येणाऱ्या निवडणुकीमध्ये आपण ते काही चार पाच का गाव आहेत कुठल्या पार्टीला हो, बनवा व्हिडिओ पाठवा व्हिडिओ आम्ही तुमच्या न्याय हक्कासाठी लढा देऊ ताज्या बातम्या व घडामोडींसाठी पाहत राहा फक्त महाराष्ट्र लाईव्ह न्यूज आजच आमच्या चॅनलला सबस्क्राईब करा शेअर करा कमेंट करा आणि हो बेल ऐकून दबायला विसरू नका जय महाराष्ट्र